subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for never miss updates. नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सबको मालूम है कि हमने पेटीएम से जो प्रोडक्ट ऑर्डर किया था मिनी 20 हैंड मशीन, तो आज हमें फाइनली जाके प्रोडक्ट मिल गया। लेकिन हमने जो कल हम वीडियो अपलोड करने वाले थे, लेकिन कल भाग्यवश हमें वो प्रोडक्ट नहीं मिल पाया। आज मिल गया है हमें प्रोडक्ट। तो चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग। और इसकी प्राइस मुझे लगभग मेरी लगी है 179 रुपीज़ एंड 10 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेज। तो चलिए शुरू करते हैं। अब मैं यहाँ से इसको डब्बे को निकालता हूँ। और ये देखिए, इसके ऊपर पेटीएम मॉल की टैप लगी हुई है और यहाँ पर लिखा हुआ है 100% वेरीफाइड प्रोडक्ट। तो देखते हैं कैसा है 100% वेरीफाइड प्रोडक्ट। खोलते हैं तो पता चलेगा कि वेरीफाइड है या फिर नहीं। ये देखिए, और यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर मेरा एड्रेस है डिलीवरी वाला। तो चलिए, हमें इनका कोई मतलब नहीं है, हमें तो डब्बे को खोलना है, बस अनबॉक्स करने के लिए खास मंगाया है। चलो कटर को लेके इसको अनबॉक्स कर देते हैं। तो चलिए यहाँ से सील रख करता हूँ और यहाँ हो गया। अब दूसरी साइड से यहाँ से भी कर देता हूँ। ओके, अभी इसको करता हूँ बंद कटर को और यहाँ से इसको डब्बे को खोल देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए डब्बा भरा हुआ पड़ा है। ये देखिए, ये है मेरा बिल जो इस मिनी स्विंग मशीन का है कि अगर हमें रॉन्ग प्रोडक्ट रिसीव हो गया है तो हमें इसे वापस भेजना है, तो इसके ज़रिए भेज सकते हैं। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में। और ये है इसके सेफ्टी के लिए, और ये है मेन प्रोडक्ट। तो इनको रखते हैं साइड में। मैं पहले इनको साइड में रख देता हूँ, इनको इस डब्बे के अंदर डाल के यहाँ पर इसको साइड में रखता हूँ कूड़ेदान में। और चलिए अब इस बबल को हटाते हैं साइड में, इनको भी रखता हूँ नीचे। और अब खोलते हैं मेन प्रोडक्ट को, जो कि है मिनी हैंड स्विंग मशीन। तो चलिए ये देखिए, मैंने ये पेटीएम से ऑर्डर की हुई है। चलिए कटर को लिया और इसकी सील को ब्रेक कर दिया। ये देखिए AMI कंपनी की है ये देखिए सील ब्रेक हो गई है। ये लीजिए, चलिए हो गया। ये देखिए, ये आ गया प्रोडक्ट बाहर हमारा। और ये है इसकी यूजर मेनू गाइड बुक, जिसमें हमें बताया गया है कि धागे को कैसे पिरोए वगैरह सारे, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, लेकिन हमें इसका कोई मतलब नहीं है। चलिए इसके अंदर हिंदी में लिखा हुआ है। और ये इसके कुछ टूल्स साथ में दिए गए हमें। तो चलिए देखते हैं टूल क्या है। इसको भी निकालते हैं साइड में, निकालते हैं बाहर। चलिए सारे टूल को निकाल देता हूँ। अरे आजा, ये आ गया। चलिए यहाँ रख देते हैं इनको साइड में। ये सुई हमें जो एक्स्ट्रा मिलती है, एक तो मशीन के अंदर होती है, एक एक्स्ट्रा मिलती है साथ में सही। अच्छा है वैसे तो, क्या पता टूट जाए कभी। और ये है सुई में धागा पिरोने के लिए। चलिए इनको रखते हैं साइड में। और ये है जो बड़ी वाली जो धागे की गट्टी आती है, उसको लगाने के लिए। चलो इनको रखते हैं साइड में। इनको डालता हूँ डिब्बे के अंदर, इनको रखता हूँ साइड में और इसको डालता हूँ नीचे। तो चलिए अब देखते हैं हमारी मेन मशीन को। चलिए इसको भी रखता हूँ साइड में। और ये है हमारी मेन मशीन AMI ब्रांड। यह धागा जो हमें इसके अंदर डाला हुआ मिलता है, लेकिन फिर भी मैं आपको धागे को डाल के बताऊँगा। चलिए मैं इसको खोल देता हूँ। ये लीजिए हो गया। और अब यहाँ से भी निकाल देता हूँ। ये लीजिए हो गया, ये निकाल लिया मैंने धागा। और ये लीजिए, ये निकल रहा है बाहर। ये लीजिए, ये हो गया। ये स्क्रू को खोल देता हूँ और इसको निकालता हूँ साइड में और इसको रख देता हूँ साइड में। और इसको लगाता हूँ बड़ी वाली को। पहले ऐसा करता हूँ, ये जो ऐसा यहाँ ऐसे कैप को लगा देता हूँ और अब इसको डालता हूँ अंदर और यहाँ पे इसको कस देता हूँ। ये लीजिए हो गया। अब देखिए ये है, ये अब मेन मशीन हमारी। चलिए इसको रखता हूँ पहले साइड में मैं, नहीं तो बाद में तकलीफ़ देगा मैं। तो चलिए इसको मैं पूरा धागे को लपेट लेता हूँ और इन दोनों को रखता हूँ यहाँ पर साइड में। तो चलिए अब मैं आपको बताऊँगा कि धागे को कैसे पिरोए। सबसे पहले धागे को पकड़िए। तो अब मैं आपको सिखाता हूँ सुई में धागा पिरोने कैसे, यहाँ पे कैसे पिरोते हैं धागा इसके अंदर। यहाँ से सबसे पहले इस कड़ी में डालिए और यहाँ से पकड़ लीजिए, इसको इस तरह खींचिए। खींचने के बाद यहाँ से डालिए। यहाँ से डालने के बाद आपके ये देखिए, यहाँ से इन दोनों में से निकालना, आप देखिए आराम से। फिर यहाँ से ये देखिए, यहाँ पर
यहाँ पर डालना है। यहाँ पर डालने के बाद ये थोड़ा धागा को खींच लेता हूँ ताकि बाद में तकलीफ ना हो। ये लीजिए, इतना काफ़ी है मुझे लगता है। ओके, अब यहाँ से डालिए, फिर यहाँ पर डालने के बाद इसको नीचे लाइए। ये आगे नीचे। अब यहाँ से इसको अंगूठे से पकड़िए। आप यहाँ से अंगूठे को यहाँ से इस तरह से इसको धागे को यहाँ से दबाइए, और ये सुई है ना, ये देखिए यहाँ से इसके नीचे से गुजार दीजिए आप। फिर यहाँ से इसको छोड़ दीजिए, ये चलेगा छुई के नीचे से। अब यहाँ से देखिए, यहाँ पर एक और ओके, इसके नीचे से गुजरना है। ये लीजिए, मैं ये लीजिए, ये भी गुजर गया। अब इसमें सुई में धागा पिरोना है, तो इसके लिए मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये देखिए, इसको यहाँ सुई के अंदर डालिए। मैं डाल देता हूँ, ये लीजिए, सुई के अंदर डाल दिया। अब मैं इस धागे को इसके अंदर डाल देता हूँ। ये लीजिए, थोड़ा गीला करके डालना। तो चलिए मैं इसको वापस डालता हूँ और फिर इसको बहुत ही मुश्किल काम है यार, स्थिरता चाहिए हाथों की इसमें। चलिए, मैंने ये सिंपल डाल लिया है। अब यहाँ से इसको यहाँ से इसके अंदर डालना है। ये लीजिए और इसको बाहर खींच लीजिए। ये देखिए, धागा आ गया। अब यहाँ से इसको खींचना है। खींचने के बाद सुई को दबाइए, इसको थोड़ा प्रेस कीजिए, फिर इसको ऊपर कीजिए और धागे को खींच लीजिए सिंपली। तो मैं ऐसा कर देता हूँ। ओके, ये लीजिए, हो गया। अब ये मशीन हमारी सिलाई करने के लिए रेडी है। तो चलिए अब इससे करते हैं थोड़ी सिलाई और देखते हैं कैसी होती है। मैंने तो अभी यूज़ भी नहीं की, यूज़ करना नहीं आता। अगर कोई गलती हो तो माफ़ कर देना। चलिए, इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। पुराना पड़ा हुआ था घर पर। मैं इसको यहाँ इसके अंदर डालता हूँ। ये देखिए, आप सिला हुआ नहीं है, ये देखिए आराम से, देखिए सिला हुआ नहीं है। ठीक है, इसको यहाँ से बंद करता हूँ। बंद करने के बाद ये लीजिए, ये हो गया। अब इसको ऊपर उठाना है और इसको अपनी सुई के नीचे डाल देना है। चलिए, ये हो गया। अभी देखिए, प्रेस करना है, पूरा छोड़ना है, प्रेस करना है, पूरा छोड़ना है, प्रेस करना है, पूरा छोड़ना है। देखिए, यहाँ तक सिलाई हो गई। अब इसको धागे को यहाँ से कट कर देना। तो मैं यहाँ से कट कर देता हूँ धागे को। ये लीजिए, कट हो गया। अब इसको पूरा प्रेस कीजिए अंदर, फिर छोड़ दीजिए और फिर इसको यहाँ से बाहर निकाल दीजिए, यहाँ से, और फिर इस धागे को यहाँ से खींच लीजिए। ओके, ये लो, मैं धागे को खींच देता हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी सिलाई हुई है हमारी। देखिए, मैं आपको यहाँ से खोल के दिखा देता हूँ। यार पहली बार की है और यूज़ भी अच्छा हुआ है, काफ़ी स्मूथ चलती है काफ़ी। देखिए, सिलाई काफ़ी अच्छी हुई है। अब यहाँ से अंदर खोल के भी दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, देखिए सिलाई तो काफ़ी अच्छी हो रही है। देखिए, यहाँ से भी देखिए आराम से कितनी बारीकी से हुई है। और अगर आप जैसे कि आपको भी सिलाई छोटी करनी है, बड़ी करनी है, तो इसका इस्तेमाल कीजिए। इसको ज़्यादा टाइट करेंगे तो छोटी सिलाई होगी और उसको लूज करेंगे तो जितनी बड़ी सिलाई होगी। ठीक है,
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कीजिए लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब एंड साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें और हमारे चैनल को शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ ताकि अपने फ्रेंड को भी बताएं। और तब तक के लिए गुड बाय।